सबसे पहले वीडियो देखने के लिए टेक्निकल नीरज ईटीसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दबाइए बेल आइकन लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं खास आपको विंडो एसी के बारे में बताऊंगा, गैस चार्जिंग करके और ब्रीजिंग राड करके और लीकेज चेक करके। मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं टेक्निकल नीरज ईटीसी। और चलिए दिखाते हैं आपको। विंडो एसी को खोलेंगे, काफ़ी अच्छी तरीक़ा से धुलाई करेंगे। जितनी इसमें गंदगी होगी सबको निकालना है धुल के। प्रेशर वाली पाइप से हम इसी को मारेंगे। पंखा अच्छे तरीक़े से सफ़ा कर देंगे, पंखा वगैरह, कंडेंसर, वाइब्रेटर, काफ़ी अच्छे तरीक़े से इसको सफ़ा कर देंगे। बस ऐसे ही धुलेंगे, जब तक सफ़ा ना हो जाए तब तक धुलना है हमको। उसके बाद थोड़ा वाइब्रेटर में मार देते हैं, गंदगी सफ़ा हो जाए जो वगैरह। कितना गंदगी निकल रहा है इसमें, काफ़ी अच्छे तरीक़े से धुलना है। ऊपर से नीचे ऐसे करके धुल देंगे। उसके बाद नीचे जो किनारे होगा सब गंदगी को अच्छे तरीक़े से सफ़ा कर देंगे। कंडेंसर, वाइब्रेटर सबको धुलना है ऊपर से नीचे। ये मोटर भी है, पानी वगैरह नहीं जाएगा, डरिएगा मत, कोई दिक्कत नहीं है। धुल लेंगे। धुलने के बाद इसको जो है थोड़ी देर में पानी थोड़ा कट जाए उसके बाद धूप में रख देंगे, धूप में सुखा लेंगे। उसके बाद जो है जो हमारी गैस में लीकेज होगा, कंप्रेसर में जो हमारा लीकेज है उसको हम गैस बिल्डिंग कर देंगे, सोल्ड कर देंगे। ब्रीजिंग राड लेंगे और ये सिलेंडर है हमारा, पीछे टीन लगा हुआ है, ये फर्स्ट क्लास है। उसके बाद जो हम ये ब्रीजिंग राड है, जहाँ हमारा लीकेज है उसको जो हम लीकेज को बंद कर देंगे। ये देख सकते हैं कितना तेज़ी से जल रहा है, इसको हम जो है बंद कर देंगे लीकेज। ब्रीजिंग राड से अच्छे तरीक़े से चिपकाने के बाद इसको हम देख लीजिए, आप चिपक गया है। ये बेल्ट कर देंगे काफ़ी अच्छी तरीक़े से। ये लाल होने के बाद हल्का हल्का इसको ब्रीजिंग राड लगाएंगे, तो हमारा लग जाएगा धीरे धीरे, कोई दिक्कत नहीं होगा, बड़े आसानी से लगेगा। गरम हो जाएगा, पूरा लाल हो जाएगा, तब जाके उसके बाद हमारा राड भी इस पे बैठ जाएगा। बैठने के बाद उसके बाद इसमें हम प्रेशर डालेंगे। ये है हमारी प्रेशर वाली पाइप। प्रेशर पाइप को इसमें हम जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद इसको हम इसमें प्रेशर डालेंगे, करीब 250 के आसपास प्रेशर डालेंगे इसमें। आप देख लीजिए, वो कंप्रेसर में हमने सेट कर दिया है ये। अब यहाँ से इसको हमारा कंप्रेसर ये लाल वाले बॉक्स में रखा हुआ है और हम ऑन कर देंगे, प्रेशर इसमें डालेंगे। आप देख सकते हैं इसमें जो रेड हमारा है वो प्रेशर के लिए है। ये कंपाउंड गेज है हमारा, जो रेड वाला आप देख सकते हैं, इसमें प्रेशर बढ़ रहा है धीरे धीरे। करीब 250 के आसपास प्रेशर डाल के थोड़ी देर तक छोड़ देंगे। उसके बाद साबुन पानी से इसको हम चेक करेंगे। अभी दिखा रहे हैं आपको, ये हमारा देख कनेक्शन हो गया है। उसके बाद प्रेशर इसमें जा रहा है, ये प्रेशर। अब साबुन पानी का तब तक हम वो बना लेंगे घोल। उसके बाद जो है अभी हम दिखा रहे हैं आपको जो बिल्डिंग किए थे हम लोग, ये आप देख सकते हैं लीकेज चेक करने के लिए। इससे साबुन पीना से हम लगा के उसको देख सकते हैं लीकेज है कि नहीं है। लीकेज नहीं है, लीकेज होगा तो जो है जितने हमारे साबुन पानी हट जाएगा जहाँ लीकेज होगा। लीकेज नहीं है, लीकेज सही हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा। लीकेज हम चेक कर लेंगे ऊपर नीचे आगे पीछे हर तरीका, हर तरफ से जहाँ लीकेज हमें मिला था, और ऐसे ही चलने देंगे। उसके बाद देख लीजिए आप, रेड वाला कंपाउंड गैस 250 तक पहुंच रहा है धीरे धीरे। प्रेशर इसमें डालेंगे, 250 तक डालेंगे, 200 से 250 के बीच में ही ठीक है, बस उससे ज़्यादा नहीं। इतना ही प्रेशर झेल सकता है। देख लीजिए 250 के आसपास जा रहा है धीरे, 200 से 250 के बीच में, 250 तक ठीक है, 250 तक देख लीजिए आप चला गया है।
अब इसमें प्रेशर काफ़ी है, लीकेज होगा तो पता लग जाएगा। लीकेज नहीं है इसमें, लीकेज हमारा कंप्लीट हो गया है। और लीकेज होगा, यहाँ पे भी लीकेज चेक कर ले रहे हैं, अगर हो सकता है लीकेज हो तो यहाँ से। अब 10 मिनट तक छोड़ देंगे, 10-20 मिनट तक। उसके बाद देखेंगे, अगर प्रेशर कम हुआ होगा तो मेरा लीकेज ख़त्म है, लीकेज होगा। उसके बाद हम गैस को निकाल देंगे वैक्यूम करने के। अब वैक्यूम का कनेक्शन हो गया है, तब तक उधर वैक्यूम होगा हमारा। उसके बाद हम अपना ये सिलेंडर से हल्का फुल्का जहाँ जहाँ ज़्यादा पानी होगा सुखवा देंगे, जैसे कैपिलरी पाइप हो गया और वाइब्रेटर हो गया, कंडेंसर हो गया। कंडेंसर की तरफ थोड़ा सुखवा देंगे, इससे कर देंगे धीरे धीरे गैस सिलेंडर से। ये देख लीजिए, अब जहाँ जहाँ जा रहा है वहाँ हल्का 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 सूखा कर देंगे। उसके बाद तब तक हमारा वैक्यूम हो रहा है, इसके बाद टाइम है, इसको कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देख लेंगे बस। अब वैक्यूम हो रहा है हमारा, वैक्यूम में लग जाता है 10 से 15 मिनट तक लग जाएगा वैक्यूम में। अब तब तक कनेक्शन भी कर लेंगे अपना, वैक्यूम हो रहा है उधर, अपना कनेक्शन कर लीजिए। आप देख लीजिए वैक्यूम है, ये मेरा कंपाउंड गेज जो है 0 तक आ गया। नीला वाला जो है वैक्यूम के लिए भी है और गैस चार्जिंग के लिए भी है। आप देख सकते हैं इधर से वैक्यूम मतलब हवा कंप्रेसर का खींच रहा है और इधर से हवा निकाल दे रहा है एसी से हमारा। अब ये देख लीजिए धीरे धीरे हमारे 0 तक आ गया। अब हम निकाल देंगे उसको। उसके बाद अब गैस चार्जिंग कर देंगे। कुछ बदलना नहीं है पाइप, बस नीला वाला लगा रहना, नीले वाले से गैस चार्जिंग होता है। अब हम इसको गैस सिलेंडर में जोड़ देंगे। उसके बाद इसको खोल देंगे, गैस चार्जिंग करना है हमको। और इसको खोल देंगे। खोलने के बाद गैस चार्जिंग करते समय हम हमेशा ध्यान दीजिए, सिलेंडर को नीचे कर देंगे इस तरीके झुका के, ऐसे रख देंगे। उसके बाद इधर से खोलेंगे, हमारा देख लीजिए ये प्रेशर भगा। नीले वाले में देख लीजिए, हमेशा उठा देंगे टंकी ताकि गैस अच्छी तरीके से ले जाए। आप इसमें ध्यान से देखिए, ये गैस जा रहा है जो नीला नीला सॉरी नीला नहीं बोल्ट है, बीच में देख लीजिए जो कांच का वो बना हुआ है, उसमें गैस दिखाई दे रही है आपको। आप ऊपर प्रेशर देख सकते हैं। एक बार 2 बार डालेंगे इसे ही गैस, आराम से जा, नॉर्मल गैस पड़ जाएगा। 10 110 पॉइंट ऐसे ही 10-20 पॉइंट ऐसे ही डाल देंगे गैस, इतना पर्याप्त है। ये थोड़ी देर में और थोड़ा डालना है, डाल सकते हैं, काफ़ी आहिस्ता आहिस्ता। उसके बाद दोबारा एक बार उसको बंद करके दोबारा दूसरा सिलेंडर इसमें है, फिर जोड़ के थोड़ी देर पर फिर उसके बाद वहाँ से खोल देंगे। चलिए खुल गया है। आप देख सकते हैं गैस चार्जिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। ये हमारा 100 पॉइंट पहुँच गया है, 100 पॉइंट गैस है। अभी 100 पॉइंट है, थोड़ा सा और डाल देंगे। ये जा रहा है, थोड़ा कम था इसलिए और थोड़ा डाल देंगे गैस इसमें। आप देख सकते हैं 110 पॉइंट है हमारी गैस, और थोड़ा कम है। डालने के बाद थोड़ा रुक जाएंगे, जाने दीजिए। अब इसको चला के चेक कर लेंगे हम। मेरा कंप्लीट हो गया है, बस चला के चेक करेंगे। ये देख लिए चलने लगा, बस उसके बाद हम इसको अब लगा देंगे अपने विंडो एसी में। हो गया कंप्लीट। थैंक यू। कोई भी गलत सुझाव नीचे कमेंट में करना ना भूलिएगा। अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए। ऐसे ही आपके लिए वीडियो में देता रहूँगा। तब तक के लिए महादेव।